हेलो गाइस, देखिए बहुत ही सुंदर सरस्वती पूजा हो रहा है इस गली में। और दिखाने के लिए आप लोगों को कोशिश कर रहा हूँ। देखिए क्या लाइटिंग है, क्या सुंदर सा माहौल है। और वहाँ पे सामने पहुँचते पहुँचते दिखाई दे रहा है कि बहुत बच्चे डांस कर रहे हैं। इसीलिए आप लोगों को कोशिश कर रहा हूँ थोड़ी दिखाने के लिए। आप लोग देखने की कोशिश कीजिए और छुइए मत हमके, आगे जो